We have discussed a lot about the stress concentration in the previous class. So from design point of view, stress condition is very important phenomenon, because due to stress concentration, stress is increased at the discontinuities, hai na? Stress is increased near the discontinuities. And discontinuity may be in the form of a hole, may be in the form of a notch, okay, or may be in form of other things, you know, may be in the form of a threading, may be in the form of a EV that we have discussed in the last class. So to measure the stress concentration, we have defined a factor KT, which is stress concentration factor. By this factor, we will measure the effect of stress concentration on a particular component in the presence of discontinuity. So KT is nothing, it is the ratio of the maximum stress divided by the nominal stress. So nominal stress, it is the stress calculated by the elementary formulas, you know, like sigma equal to P by A, elementary formulas. This is that stress. And sigma max is the maximum stress that is developed near the discontinuity. Yeah. That is developed near the discontinuity due to the stress concentration. So this is the maximum stress. So the ratio is KT. So sigma max can be found by KT times sigma O for the design purpose. Yeah. This stress is important for us for the design of the component, for the safety of the component. Okay. So we have discussed this thing. Then we have discussed how to reduce the stress concentration. So stress concentration can be reduced by drilling the additional holes or by providing the additional notches. Suppose this is a component, so what we are doing, we are providing the additional notches like that. So the sharp bending can be changed into a smooth bending. The sharp bending can be changed into a smooth bending. When the sharp bending of the stress lines changes to smooth bending, then it is a reduction of the stress concentration. So for stress concentration factor KT, there are so many graphs and charts. These are available in the design data book. So we will follow DD book for solving the numericals which are based on the stress concentration. Okay, so this is a recap for the previous session, and now I am sharing you the PPT in which we are going to solve a numerical on the stress concentration. So now I am sharing you a PPT. So this is the PPT. Yes, PPT is visible to you. मैं इसको जरा full mode कर देता हूँ अभी. Yeah, PPT visible to all of you? Yes, sir. Okay, so I am just going to the numerical. Yes, sir. So numerical, these are, we have done. I am going to numerical. This graph, these graphs are very interesting that we have done. These numericals related to static loading. And now, this is a question. ना इसका क्वेश्चन पढ़िए, पहले डायग्राम देखते हैं फिर बात. पहले डायग्राम देख लीजिए. देखिए ये क्या है, एक प्लेट है ना, दिस इज ए प्लेट. तो प्लेट का जो थिकनेस है, विड्थ है, दैट इज 45 मिलीमीटर हियर, है ना. मैं जरा सा इसको पेन बना लेता हूँ. यस, सो दिस 45 इज द विड्थ ऑफ द प्लेट एंड दिस 30 इज ऑल्सो द विड्थ ऑफ द प्लेट. बोथ आर विड्थ, है ना. First width is W1, second width is W2. So width of the plate is not uniform. Width of the plate is changing. It is not uniform. So when the width of the plate is not uniform, so there is a bending of the stress lines. There is a bending. Suppose this is a flow line, then this flow line will bend, and due to bending, the stress concentration will be developed at this fillet portion. So this fillet portion will be responsible for the stress concentration because the width of the plate is not uniform.
किसी प्लेट की विड्थ यूनिफॉर्म है तब तो फिर उसमें कोई स्ट्रेस कंसंट्रेशन डेवलप नहीं होगा, फ्लो लाइन विल गो स्ट्रेट, है ना, बीच में कोई उसमें मतलब रुकावट नहीं है, देर इज नो शार्प बेंडिंग, दे आर गोइंग स्ट्रेट, सो देर इज नो स्ट्रेस कंसंट्रेशन व्हेन द विड्थ ऑफ द प्लेट इज यूनिफॉर्म. सो दिस पॉइंट इज द रीजन फॉर द स्ट्रेस कंसंट्रेशन. सो वी एज ए डिजाइन इंजीनियर वी हैव टू टेक केयर ऑफ द स्ट्रेस डेवलप नियर द फिलेट, है ना, एट द फिलेट सेक्शन we have to take care what how much amount of stress is developed here. So for this portion we will go for the data book, and from data book we will find the KT from there for fillet portion. Okay, second case dekhiye, this is the hole, the plate is having a hole, so this hole is also a discontinuity, hai na, due to the discontinuity the stress concentration will be here also, so this point will also have stress concentration. So this point is also important. So we will calculate KT factor for this region also. Hai na? So we will calculate two KT. First is KT1 for the flat portion, and second KT2 for the whole portion. Okay? We will calculate the stress at the flat section also. We will calculate the stress at the whole section also. Hai na? Whole section also. From these two, whichever is maximum. Whichever is maximum will be our design criteria. Will be our design criteria. ठीक है, तो stress concentration के questions में सबसे पहले तो आपको ये observe करना है कि कौन कौन से area में stress concentration हो रहा है. ठीक है, कौन कौन से area में stress concentration. देखो मान लो मैं इस section की बात करूं तो इस section में तो कोई discontinuity नहीं है, है ना, कोई डिस्कंटिन्यूटी नहीं है, तो यहाँ पर जो स्ट्रेस होगा और यहाँ पर जो डिस्कंटिन्यूटी आ गई है, यहाँ पर जो स्ट्रेस होगा, तो एलिमेंट्री फॉर्मूले से यदि आप यहाँ कैलकुलेट करेंगे और यहाँ कैलकुलेट करेंगे तो नेचुरली इस वाले पार्ट पर स्ट्रेस ज्यादा आएगा, है ना, तो इस वाले सेक्स जहां पर डिस्कंटिन्यूटी नहीं है वहां पर तो हमें स्ट्रेस की चिंता करनी नहीं है, वहां का स्ट्रेस तो कम ही होगा, जहां पर डिस्कंटिन्यूटी है वहां पर स्ट्रेस ज्यादा होगा, एलिमेंट्री फॉर्मूले से भी वो ज्यादा आएगा, फिर उस ज्यादा वाले स्ट्रेस में जब हम स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो और भी ज्यादा हो जाएगा, है ना, उस वो जो मैक्सिमम वैल्यू है वो मैक्सिमम वैल्यू हमारे लिए डिजाइन पॉइंट से इंपॉर्टेंट है फॉर द डिजाइन ऑफ द कंपोनेंट. तो इस क्वेश्चन में मेरे को दो ही डिस्कंटिन्यूटी दिख रही है, एक तो फ्लैट और एक मुझे होल, है ना, प्लेट की थिकनेस जो है वो कितनी है टी, इस होल का डायमीटर कितना है 15 phi, इस प्लेट की रेडियस कितनी है 5 mm, प्लेट की विड्थ कितनी है 45, प्लेट की विड्थ 35, एंड द लोड इज 5 kN, है ना, लोड इज 5 kN एंड इट इज ए यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड. ठीक है, द लोड इज 5 kN, टोटल वैल्यू इज 5 kN. तो चलिए यार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं. क्वेश्चन क्या है, ये फ्लैट प्लेट सब्जेक्टेड टू ए टेंसाइल फोर्स ऑफ 5 kN. ठीक है ना, इस तरह से प्लेट अभी आपको डायग्राम मैंने दिखाया है, यहाँ फ्लैट है, यहाँ भी फ्लैट है, फिर ये प्लेट आ रही है आपकी, है ना, इस तरह से प्लेट जा रही है ये, अब यहाँ पे होल है. ठीक है, और फोर्स की वैल्यू कितनी है 5 kN. तो फ्लैट प्लेट सब्जेक्टेड टू ए टेंसाइल फोर्स ऑफ 5 kN इज शोन इन फिगर. द प्लेट मटेरियल इज ग्रे कास्ट आयरन Fg 200. तो Fg का मतलब हुई कास्ट आयरन, है ना, ग्रेफाइट फ्लेक्स, और ये 200 जो है ये इसकी अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ को रिप्रेजेंट कर रहा है. सो SUT इज गिवन 200 Nm² एंड द फैक्टर ऑफ सेफ्टी इज 2.5. सो फैक्टर ऑफ सेफ्टी इज गिवन 2.5, करेक्ट. डिटरमिन द थिकनेस ऑफ द प्लेट, है ना, प्लेट की थिकनेस हमें फाइंड करनी है. ओके, सो थिकनेस इज गिवन 5 mm एवरीवेयर. सो दिस इज द फ्लैट पोर्शन and this is the whole portion. Here the width is 45, here the width is 30, the whole diameter is I think 15, it is 15 phi. ek baar fir se dekh lijiye dimension, 45, 30, whole diameter is 15, flat radius is 5. Okay, so flat radius is 5r means that the flat radius. Okay, determine the thickness of the plate. Now, thickness is not given 5 mm, thickness is unknown. So we have to find the thickness, T is the question mark.
ओके अब इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे? तो अब इसको करने का तरीका ये होगा, सबसे पहले फैक्टर ऑफ सेफ्टी दिया है, यूपीएस दिया है, तो परमिसिबल स्ट्रेस निकाल लो, है ना? क्या निकाल लो? परमिसिबल स्ट्रेस। सो परमिसिबल स्ट्रेस विल बी गिवन बाय एसयूटी डिवाइडेड बाय फैक्टर ऑफ सेफ्टी। ये एक तरह से डिजाइन स्ट्रेस हो गया। परमिसिबल स्ट्रेस मीन डिजाइन स्ट्रेस, कितना मटेरियल में अलाउ हो सकता है ज्यादा से ज्यादा, है ना? मान लो अब इसको निकाल लो, 200 डिवाइड बाई 2.5, तो ये कितना आ गया? मेरे ख्याल से 80 मेगा पास्कल आ जाएगा। ठीक है, 80 मेगा पास्कल, चेक कर लीजिए जरा इसको, 80 मेगा पास्कल, राइट? परमिसिबल स्ट्रेस। तो देखिए, यदि फ्लैट वाले पोर्शन पर जो स्ट्रेस जनरेट होगा, मैक्सिमम स्ट्रेस, यदि वो 80 से ज्यादा होगा तो हमारा कंपोनेंट फेल हो जाएगा। ठीक है, यदि होल वाले पोर्शन पर डेवलप्ड स्ट्रेस 80 से ज्यादा हुआ तो हमारा कंपोनेंट फेल हो जाएगा, है ना? तो अब ये दोनों रीजन हमारे इंपॉर्टेंट हैं, तो इन दोनों रीजन का जो स्ट्रेस है वो क्या रहना चाहिए? कम रहना चाहिए, 80 से कम रहना चाहिए, 80 से अधिक नहीं होना चाहिए, फॉर द सेफ डिजाइन, फॉर द सेफ डिजाइन ऑफ द प्लेट। चलिए, तो कैसे करेंगे? परमिसिबल स्ट्रेस को निकाल लिया, अब इसके बाद हम वन बाई वन कंसिडर करें। सबसे पहले हम कंसिडर करें फ्लैट पोर्शन को, है ना, फ्लैट पोर्शन। तो चलिए मैं जरा सा वो ले लेता हूं, इसकी इंक खत्म कर देता हूं पहले मैं। तो देखिए, परमिसिबल स्ट्रेस को हमने कैलकुलेट कर लिया, परमिसिबल स्ट्रेस हमारा आ गया 80 मेगा पास्कल, दिस इज द परमिसिबल स्ट्रेस, है ना, सिग्मा पी बोल सकता हूं, दिस इज द परमिसिबल स्ट्रेस। अब हम चलते हैं, पहले ले लेते हैं फ्लैट पोर्शन, वन बाई वन फ्लैट पोर्शन। अब फ्लैट पोर्शन पे यदि हम स्ट्रेस कैलकुलेट करें तो एलिमेंट्री फॉर्मूला से क्या मिलेगा? एफ बाई ए, है ना, या पी वाई ए, है ना, एफ बाई ए और पी वाई ए, पी इज द फोर्स। अब फोर्स की वैल्यू कितनी है? 5 किलो न्यूटन, सो इट इज 5000 न्यूटन डिवाइडेड बाई एरिया। सो वट इज द एरिया एट द फ्लैट पोर्शन? तो फ्लैट पोर्शन पे आप देखेंगे कि जो मिनिमम एरिया है, दैट इज दिस मच ऑफ एरिया, ये एरिया मिनिमम एरिया है, दिस इज द मिनिमम एरिया। इस एरिया को आप कैसे कैलकुलेट करेंगे? एरिया इज गिवन बाय, ये एक तरह का रेक्टेंगल है, जब इसको इसका क्रॉस सेक्शन देखेंगे तो रेक्टेंगल है। तो एरिया क्या होता है? विड्थ इनटू थिकनेस। अब विड्थ की वैल्यू कितनी है? 30, और थिकनेस की वैल्यू कितनी है? टी। सो इट इज 30 मल्टीप्लाइड बाय टी, सो एरिया इज 30 टी। ठीक है, तो एरिया को हम 30 टी यूज कर लेते हैं, तो ये हो गया 5000 डिवाइडेड बाय 30 टी। सॉल्व करिए कितना आता है, 5000 डिवाइडेड बाय 30 टी, 0 0 कैंसिल आउट हो गया, तो कितना आ गया, 500 डिवाइड बाय 3, ये भी कर दो, कैलकुलेटर है आप लोगों के पास, निकालिए जरा, बताइए मुझे कितना आ गया। इसकी यूनिट क्या होगी? मेगा पास्कल, है ना, फोर्स हमने न्यूटन में लिया है, एरिया मिलीमीटर स्क्वायर, है ना, 30 हमारा मिलीमीटर है, और टी भी मिलीमीटर में आएगा, यदि कैलकुलेट होगा तो मिलीमीटर में हमको मिलेगा। सो इट इज, दिस इज मेगा पास्कल। चलिए, तो हमें मिला एलिमेंट्री इक्वेशन, तो इसको हम क्या बोलेंगे? सिग्मा जीरो, है ना, दिस इज सिग्मा जीरो। अब हम क्या करेंगे? सिग्मा मैक्स निकालेंगे, और सिग्मा मैक्स कैसे निकलेगा? स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे, तो केटी इज द स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर, सो इट इज केटी टाइम सिग्मा जीरो। ठीक है, अब KT को फाइंड करने के लिए हम कहां पे जाएंगे? डाटा बुक में जाएंगे, है ना, हम डाटा बुक में जाएंगे। तो डाटा बुक में जब हम देखेंगे चार्ट को, तो डाटा बुक में जो चार्ट मिलेगा, अभी हम डाटा बुक में चलेंगे, तो वहां पे हमको दो एक्सेस मिलेंगे चार्ट में। एक तरफ कोई रेशियो होगा, हो सकता है वो रेशियो 30 ये वाली विड्थ और ये वाली विड्थ में क्या रेशियो है, ये 30 है, ये 45 है, तो इन दोनों का रेशियो क्या है ना, जो भी रेशियो होगा
तो हम अभी चार्ट को देखते हैं कि हमको कौन सा रेशियो वहां पर रिक्वायर्ड है, तो उस रेशियो की वैल्यू हम यहाँ से फिगर से कैलकुलेट करेंगे। सिमिलरली हम वाई एक्सिस पे देखेंगे तो वहां हमको KT फाइंड होगा, और हो सकता है कि यहाँ पे कोई इस तरह से ग्राफ जा रहा हो, तो एक्स एक्सिस पे जो पॉइंट मार्क होगा उस पॉइंट से हम परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे, फिर एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे, और वो हॉरिजॉन्टल लाइन इस एक्सिस को जहां भी कट करेगी वो हमारे लिए KT की फाइनल वैल्यू होगी। ठीक है, तो हमारे लिए दो रेशो बेसिकली काम में आएंगे, एक तो विड्थ का रेशो क्या है कि विड्थ कितनी रिड्यूस हो रही है, 45 से 30 में रिड्यूस हो रही है, और दूसरा रेशो हमारे लिए इम्पोर्टेंट होगा इस फ्लैट की रेडियस। तो फ्लैट की रेडियस में हो सकता है कि आर बाई डी हो या आर बाई डब्ल्यू हो, है ना, फ्लैट की रेडियस डिवाइडेड बाई विड्थ ऑफ द प्लेट। तो इस तरह से कुछ रेशो हमें देखने होंगे, लेकिन हम पहले डाटा बुक पे चलते हैं और वहां देखते हैं कि एक्स एक्सिस पे क्या रेशियो रिक्वायर्ड है, उसके हिसाब से ही हम रेशियो कैलकुलेट करेंगे और केटी को फाइंड करेंगे। ठीक है, तो मैं जरा सा अभी आपको एक न्यू शेयर करूंगा, ठीक है, और मैं पहले आपको इसको स्टॉप शेयर कर रहा हूं मैं फिलहाल। ठीक है, बोर्ड को मैं क्या कर रहा हूं, ये पीपीटी है आपकी, पीपीटी को मैं एक सेकंड स्टॉप शेयर नहीं करता, करना ही पड़ेगा अदरवाइज बैठ नहीं जा पाऊंगा। चलिए फिलहाल मैं स्टॉप शेयर कर देता हूँ उसे, और मैं जरा सा डाटा बुक, आपके पास डाटा बुक है, आगे से क्लास में आप डाटा बुक लेके बैठिए, हार्ड कॉपी में हो तो हार्ड में, अदरवाइज सॉफ्ट में हो तो दूसरे टैब में सॉफ्ट में खोल के रखिए। तो अभी मैं फिलहाल ओपन कर देता हूँ अपनी डाटा बुक को, आई विल ओपन द डाटा बुक, मशीन डिजाइन डाटा बुक भंडारी। ठीक है, ये ओपन हो चुकी है, और ओपन होने के बाद हमें ओपन होने के बाद अब मैं आपको शेयर करता हूं, तो इट इज शेयर स्क्रीन मशीन डिजाइन डाटा बुक भंडारी। ओके, भंडारी की डाटा बुक आपको दिख रही है, आपको सबको नजर आ रही है अब स्क्रीन पर? यस सर। मशीन डिजाइन डाटा बुक विजिबल टू यू? यस सर। रिस्पांस देते रहिए। हाँ जी, आपको स्क्रीन पर दिख रही है कि नहीं दिख रही है? यस सर, यस सर। ओके, तो अब इसमें हम आगे बढ़ रहे हैं, कहाँ पर हमको जाना है कि सर्वे स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर देखना है, है ना? तो स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर देखने के लिए मेरे को थर्ड चैप्टर में जाना पड़ेगा, है ना? तो थर्ड चैप्टर में जाना पड़ेगा, तो मैं चलो पेज नंबर 120 पर देखता हूँ, तो फोर्थ चैप्टर आ गया है ना, तो फोर्थ चैप्टर स्ट्रेस कंसंट्रेशन हमारा फोर्थ में ही था मेरे ख्याल से, ना इसका इंडेक्स देखते हैं कहाँ पर है। फिफ्थ में, दस फिफ्थ में, चलिए मैं फाइंड कर लेता हूँ, फाइंड कर लेता हूँ। 122 पेज नंबर, कितना पेज था? 122। अगर तो फिर आज फिर तो हम पास में ही हैं, आगे बढ़ा लेते हैं इसको, 122 पे चले जाते हैं। यस, फ्लक्चुएटिंग स्ट्रेसेस इसके अंदर ही था। गुड, तो अब इसमें आप ये देखिए कि प्लेट, प्लेट का फ्लैट वाला डायग्राम देखना है आपको, है ना? आपको अपनी ज्योमेट्री से मैच कराना है डायग्राम। तो देखो इसमें तो प्लेट के अंदर होल है, तो जब हम होल की वर्किंग करेंगे तब इस डायग्राम को रिफर करेंगे। तो अभी इसको, अभी तो हमें फ्लैट वाला काम करना है, तो इस डायग्राम पे नहीं जाना है आगे आपको। आप इसमें देखिए फ्लैट वाला डायग्राम कहाँ पर है, कहीं होगा, आगे बढ़ते जाइए, रेक्टेंगुलर प्लेट का डायग्राम आएगा जहां पर फ्लैट होगा कहीं पे, है ना? आप भी सर्च करिए, आपको मिल जाता है तो मुझे पेज नंबर बता दीजिए। मिल गया है ना, पेज नंबर 125 पे है। देखो क्या लिखा हुआ है, फ्लैट प्लेट विथ शोल्डर फ्लैट इन एक्साइल टेंशन, इट इज मेंशन ओवर हियर, है ना? ये मैं यहाँ पर भी आपका जरा ये ले लेता हूँ मार्कर। सो फ्लैट प्लेट विथ शोल्डर फ्लैट, है ना, ये शोल्डर फ्लैट है आपका, है ना? यही पर आपका कहीं कभी कभी कोई कंपोनेंट आ जाता है, जैसे पुली फिट हो रही है यहाँ पे, फ्लाईव्हील फिट हो रहा है, है ना? शोल्डर फ्लैट इन एक्साइल टेंशन, ठीक है, एक्साइल टेंशन हमारे केस में भी एक्साइल टेंशन है। स्ट्रेस कंसंट्रेशन चार्ट, तो दिस इज द राइट चार्ट एज पर आवर ज्योमेट्री। अब इस ज्योमेट्री में देखिए एक्स एक्सिस पर क्या है, व्हाट इज
गिवन ऑन एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस पर है आर बाई डी, है ना, आर बाई डी. अब आर क्या है, आर इज द रेडियस ऑफ द फिलेट आई थिंक. ये देखिए आर क्या दिया हुआ, दिस इज आर, सो आर इज द रेडियस ऑफ द फिलेट. और डी क्या है, डी इज द विड्थ ऑफ द प्लेट. देखो एब्रीविएशन से कंफ्यूज मत होना, वहां हम डी मतलब डायमीटर ले रहे हैं होल का, लेकिन हम डायग्राम से मैच करें कि डी क्या है, है ना. तो डी क्या है यहाँ पर, विड्थ है ना, विड्थ ऑफ द प्लेट है. तो विड्थ ऑफ द प्लेट हमारे वाले केस में कितनी है, 30 mm, है ना, हमारे वाले केस में 30 mm. और रेडियस ऑफ दी जो फिलेट है वो हमारे केस में कितनी है, 5 mm. ठीक है, तो जब हम आर और डी का रेशियो निकालेंगे तो हमें कितना रेशियो मिलेगा, 5/30, यानी कि 1/6. ठीक है, 1/6 को सॉल्व करो जरा, कितना आ रहा है, 0.166 और 6 6 36, 0.16 आ रहा है ना, 166, है ना, 0.166 आर वाई डी आ रहा है. तो अब देखिए आर वाई डी मार्क करेंगे हम यहाँ पर, 0.166 मार्क करेंगे. तो अब आप देखिए यहाँ स्केल स्टार्ट हो रहा है 0.0 से, 0.04, 0.08 बढ़ता जा रहा है, और हमारे केस में ये 0.166 आया है. आर वाई डी हमारा कितना आया है, 0.166. तो देखिए ये वाला पॉइंट 0.16 को रिप्रेजेंट कर रहा है ना, ये वाला पॉइंट 0.20 को रिप्रेजेंट कर रहा है. तो 0.166 जो है वो बिल्कुल इसके पास नहीं होगा, लगभग इसके बहुत ही नजदीक होगा, है ना, है ना. तो आप इसमें थोड़ा सा लगभग वैल्यू लेके चलेंगे, क्योंकि चार्ट में एग्जैक्ट वैल्यू करना है, अदरवाइज इंटरपोलेशन कर सकते हैं, लेकिन आंसर पे बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा इससे. तो 0.16 से ही आप कैलकुलेट कर लो, तो 0.16 से थोड़ा सा ज्यादा भी कर देंगे, तो 0.16 से अब आपको ग्राफ कट करना है. तो यहाँ पे 1, 2, 3, 4 ग्राफ है, तो आपको कौन सा ग्राफ कट करना है. तो ग्राफ कट करने के लिए आप देखेंगे एक रेशियो है डी बाई डी, एक दूसरा रेशियो है डी बाई डी. अब डी बाई डी फिगर में देखो क्या है ना, डी वाई डी को आप फिगर में देखिए कि वो रेशियो क्या है. सेलेक्ट करना पड़ेगा, सेलेक्ट 1.5. हाँ, तो वेरी गुड, आपने निकाल लिया 1.5, राइट. मैं बस ये देखना चाह रहा हूँ कि डी बाई डी आपकी फिगर में क्या है. तो डी मतलब जो बड़ी वाली विड्थ है W1, और डी जो है स्मॉल विड्थ है ना. तो डी बाई डी का जो रेशियो आएगा हमारे केस में, बड़ी वाली विड्थ हमारी 45 mm थी और छोटी वाली विड्थ हमारी 30 mm थी. तो ये 15 × 2 = 30, 3/2, यानी कि 1.5 आ गया डी बाई डी. ठीक है, तो दो रेशियो निकल गए. तो अब हमको वो रेशियो कट करना है जिसमें डी बाई डी 1.5 हो. तो देखिए डी वाई डी 1.5 का जो ग्राफ है वो ये वाला ग्राफ है, दिस ग्राफ, है ना, डी वाई डी 1.5, तो वो इस ग्राफ को रिप्रेजेंट करता है. तो हमें इस वाले ग्राफ को कट कराना है, इस ग्राफ को. तो इस ग्राफ को 1.6 वाला पॉइंट कहाँ पर कट करता है, तो 1.6 वाला पॉइंट यहाँ कट करता है, समझ रहे हैं ना आप लोग, ये इस पॉइंट पे कट करता है. ठीक है, अब इस पॉइंट से आप हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करोगे ना, यू विल ड्रॉ ए हॉरिजॉन्टल लाइन. तो हॉरिजॉन्टल लाइन जब ड्रॉ करोगे तो ये लगभग यहाँ इस पॉइंट पर कट करेगी. ठीक है, यहाँ इस पॉइंट पर कट करेगी. तो अब इस पॉइंट की वैल्यू आप कितनी लोगे, देखो ये 1.8 है, ये 2 है, तो 1.8 है 2, बीच में ये 1.9 हो गया. 1.9 और 1.8 के बीच में आप ले सकते हैं 1.85. ठीक है, और आपका थोड़ा सा ये ज्यादा भी था 0.16, है ना, थोड़ा सा ज्यादा था. ज्यादा होने से यहाँ पर वैल्यू थोड़ी सी रिड्यूस होगी, क्योंकि ग्राफ को ये नीचे काटेगा फिर. तो जब वैल्यू रिड्यूस होगी तो आप ये ले सकते हैं लगभग 1.8848, ऐसे कुछ वैल्यू आप थोड़ा सा एक्यूरेसी बना सकते हैं. अदरवाइज आप 1.85 से भी सॉल्व करेंगे एग्जाम में, वी विल गिव यू फुल मार्क्स, है ना. मैं थोड़ा सा इसको रिड्यूस क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मेरा जो आर वाई डी है वो थोड़ा सा 0.16 से हल्का सा ज्यादा है, तो ये हल्का सा रिड्यूस कर दिया है. 1.85 को मैंने 1.848 कर दिया है. ठीक है, या 840 भी कर सकता हूँ मैं, तो 1.84 भी ले सकता हूँ, नो इश्यू. ठीक है, तो मेरा 1.84 आ गया केटी. ठीक है, ध्यान रखिएगा, इसको नोट कर लीजिए, केटी की वैल्यू कितनी आ गई, 1.84. हाँ बोलिए. नीचे टेबल भी दी हुई है, उससे निकाल सकते हैं? निकाल सकते हैं, है ना. नीचे आपकी टेबल दी हुई है, देखो नीचे देखते हैं इसमें. अभी
कहीं से भी निकाल सकते हैं, डाटा बुक का यूज करना है ना, कुछ भी मना नहीं है, आप चार्ट का यूज कर सकते हैं, यू कैन यूज टेबल, है ना, और दोनों से आंसर बराबर ही आएंगे लगभग, थोड़ा बहुत वेरिएशन हो सकता है। तो कोई है यहाँ पे टेबल गिवन है क्या आपके पास? नीचे है, थोड़ा नीचे है, और नीचे जाके होगी लास्ट में सर, सर, ये रही है। अच्छा ये वाली टेबल है, नहीं नहीं देखो आप इसको यूज मत करिए, ये एक्चुअली एक्सपोनेंशियल रिलेशनशिप है ना, एक्सपोनेंशियल रिलेशनशिप फॉर द चार्ट, उसी चार्ट के लिए है, एक फॉर्मूला भी मतलब एम्पेरिकली जनरेट किया हुआ है ना। अब इसमें क्या है, 1.6 आपको यहाँ मिलेगा नहीं, 1.5 तो मिल गया, हर वैल्यू नहीं मिलेगी आपको यहाँ, तो हर वैल्यू नहीं मिलेगी तो इंटरपोलेशन कर सकते हैं, है ना, कर सकते हैं, यू कैन यूज इट, नो प्रॉब्लम, है ना, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है ना, यू कैन डू इट। तो चलो अभी हमने चार्ट से कर लिया है, KT की वैल्यू 1.84 हो गई। अब हम दूसरा, ये KT1 हो गया हमारे लिए, KT1 ये हमारे लिए हो गया, KT1 इज 1.84 फिलेट के लिए। अब दूसरा वाला स्ट्रेस कंसंट्रेशन कहाँ पे हो रहा है, वो होल में हो रहा है। तो अब होल वाला डायग्राम देखिए, होल वाला डायग्राम तो ऊपर ही था, थोड़ा सा ऊपर चलते हैं, होल वाले डायग्राम पे पहुंचते हैं। ये है होल वाला डायग्राम, रेक्टेंगुलर प्लेट विद ट्रांसवर्स होल इन बेंडिंग, बेंडिंग नहीं है हमारे केस में, हमारे केस में तो एक्साइल टेंशन है ना, ये तो बेंडिंग का डायग्राम है, देखो MB दिखा रखा है, ये हमारे काम का नहीं है अभी फिलहाल नहीं है, ठीक है। और आगे चलते हैं, और आगे चलते हैं, इसको देखिए, देखो ये एक्साइल टेंशन है ना, रेक्टेंगुलर प्लेट विद ट्रांसवर्स होल इन एक्साइल टेंशन स्ट्रेस कंसंट्रेशन चार्ट, ये आपकी ज्योमेट्री से फिट हो रहा है, आपको अपनी ज्योमेट्री से फिट कराना है, कोई भी चार्ट नहीं देखना है ना, यू हैव टू चूज द चार्ट। तो अब आपने ये हमारा ये चार्ट फिक्स हो गया, अब इसमें देखो हमें कौन सा रेशियो रिक्वायर्ड है, वी रिक्वायर्ड डी बाई डब्ल्यू। अब डी और डब्ल्यू फिगर में देखिए क्या है, फिगर में आप देखिए, डी मतलब होल का डायमीटर है, तो होल का डायमीटर हमारा कितना था, हमारे डायग्राम में 15, क्वेश्चन में दिया ना हमको 15, और डब्ल्यू मतलब विड्थ, तो विड्थ हमारे क्वेश्चन में कितनी है बोलो, 30, हमारे क्वेश्चन में दो विड्थ है, एक W1 और एक W2, W1 45 है, W2 30 है, तो ये वाली जो होल हो रही है वो कौन सी विड्थ में हो रही है, 30 वाली में हो रही है ना, ये वाली होल जो है, तो हम 30 वाली विड्थ लेंगे ना कि 45 वाली, तो 15/30 आपका कितना हो गया, 0.5, ठीक है। तो अब आप 0.5 का मार्क लगा दीजिए उसी तरह से, तो देखिए 0.12345 ये 0.5 का मार्क है। अब इस 0.5 से वर्टिकल लाइन आपने ड्रॉ करी, तो ये वर्टिकल लाइन आज को यहाँ कट कर रही है ना, यहाँ पे कट कर रही है। अब यहाँ से आपने एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ की, तो आपको यहाँ पर KT की वैल्यू मिल जाएगी, कितनी हुए बताओ, कितनी लोगे, 2.15 से थोड़ा सा ज्यादा है ना, तो 2.17 ले सकते हैं। देखो ये 2.1 है, ये 2.2 है ना, 2.1 और 2.2 के बीच में हो गया 2.15, अब 2.15 से थोड़ा सा ज्यादा, तो 2.17 या 2.16 लेके आप आगे बढ़ सकते हैं, है ना, इसमें कोई दिमाग में बॉदरेशन मत रखिए, 2.16 से करेंगे तो भी सही है, 2.17 से करेंगे तो भी सही है, लगभग आपको जितना विवेक से समझ में आता है उतना आप ले लीजिए, ठीक है। तो मेरे को तो 2.17 समझ में आ रहा है, मैंने 2.17 ले लिया, सो KT2 इज 2.17, ठीक है, दोनों स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर मुझे मिल गए, ठीक है, याद रखिएगा KT2 2.17 है और KT1 हमारा आया था 1.8। कर्व एग्जैक्ट पॉइंट पे काट रहा है, एग्जैक्ट पॉइंट पे काट रहा है, एक मिनट, एग्जैक्ट पॉइंट पे काट रहा है, एग्जैक्ट पॉइंट पे नहीं काट रहा है, थोड़ा सा ऊपर काट रहा है, देखो ध्यान से देखो, इस लाइन से हल्का सा ऊपर है ना, और यदि आपको ऐसा लग रहा है कि लाइन पे ही काट रहा है तो फिर वैल्यू 2.15 हो जाएगी एग्जैक्टली, फिर आप 2.15 से, तो मेरा जो कंसेप्ट था डाटा बुक दिखाने का वो ये था कि आपको ये चार्ट देखना आ जाए, बहुत सारे बच्चों को लास्ट तक चार्ट देखना समझ में नहीं आता है, कैसे करेंगे सर, है ना, एग्जाम से दो दिन पहले आते हैं मेरे पास, सर चार्ट देखना बता दो, तो चार्ट देखने में क्या है, सिंपल चार्ट देखना है आपको, रेशो दिखाइए और डायग्राम मैच करिए, रेशो के हिसाब से आपने वैल्यू निकाल लीजिए KT की, तो आई थिंक इट इज क्लियर, आप लोग चार्ट आगे से देख पाएंगे ना, अब आपको ही चार्ट से वैल्यू बतानी होगी, यस सर, मैं तो क्वेश्चन कराऊंगा, क्वेश्चन से आपसे KT पूछूंगा, आप डाटा बुक देखेंगे, डाटा बुक से खुद ही वैल्यू बताएंगे, करेक्ट है।
तो चलिए मैं इस डाटा बुक को फिलहाल क्लोज कर दे रहा हूँ, स्टॉप शेयर कर दे रहा हूँ, और मैं दोबारा से अपनी उसी पीपीटी को शेयर कर रहा हूँ जहाँ पे वो न्यूमेरिकल था, ठीक है। और माइक म्यूट रखिए। तो मैंने दोबारा से आपको पीपीटी शेयर कर रहा हूँ, आई एम शेयरिंग द पीपीटी, दिस इज द पीपीटी, करेक्ट। तो देखिए फ्लैट वाला जो पोर्शन था, फ्लैट वाला जो पोर्शन था उसके लिए हमारा स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर आया था हाउ मच, एक मिनट पहले मैं इसको स्लाइड शो कर लेता हूँ, राइट। अब यहां पर मैं इसका पॉइंटर ऑप्शन बना लू, पहले पॉइंटर ऑप्शन, ठीक है, राइट। अब यहां पे आ गए हम, तो इस फ्लैट वाले पोर्शन के लिए हमने स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर निकाला 1.84, और होल वाले पोर्शन के लिए हमने स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर निकाला 1.17 17 या जो भी 2.17 ले लेते हैं, 2.17, ठीक है। ये दो स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर हो गए। चलिए अब हम काम कर लेते हैं पहले फ्लैट पे। सर दूसरा सर 2.17 है, क्या कह रहे हो सर? 2.17 है, So it is 2.17, है ना? 2.1 और 2.2 के बीच में था, right? Yes sir. So it is 2.27 is KT2. तो अब चलिए फ्लैट पे काम करते हैं। फ्लैट के लिए सिग्मा मैक्स विल बी गिवन बाय KT1 टाइम सिग्मा जीरो। अब KT1 हमारा कितना है? 1.84, और सिग्मा जीरो हम निकाल चुके थे, कितना निकाला था हमने? 166.67. हाँ, कितना निकाला था? सिग्मा जीरो पहले ही निकाल दिया था, ये तो हमने सिग्मा जीरो निकाला था, फोर्स डिवाइडेड बाई एरिया, एरिया हमारा था 30 t, तो ये हमारा आया था 500 डिवाइड बाई 3 t, तो आप लोगों ने बताया था 166.67 डिवाइड बाई t, तो मैं यही लिख देता हूँ 166.67 डिवाइडेड बाई t। सर हाँ, अरे एरिया कैसे आया 30 into t? 30 t कैसे आया? यस सर, देखो 30 t ऐसे आया कि ये जो प्लेट है ना, इस प्लेट को आप कहीं पर भी काटो, मान लो आपने यहाँ काटा, ठीक है, जब इसको काटोगे तो किसी प्लेट को जब आप कट करोगे तो आपको एक रेक्टेंगल मिलेगा, है ना? क्रॉस सेक्शन उसका क्या होगा? रेक्टेंगल होगा। तो उस रेक्टेंगल की जो साइड्स होंगी ना, एक साइड तो होगी 45 और दूसरी साइड जो है वो इस फिगर में विजिबल नहीं है, दूसरी साइड इस फिगर में विजिबल है, और वो साइड कितनी है? टी, है ना? उसकी थिकनेस टी है, तो हर जगह पे कहीं भी काटोगे तो थिकनेस तो टी है ना, तो यहाँ पर एरिया 45 t हो जाएगा। जब आप इसको इस जगह पे काटोगे तो यहाँ पे विड्थ 30 है लेकिन थिकनेस टी है, तो यहाँ पे एरिया 30 t हो जाएगा, ठीक है। और जब आप यहाँ पे काटोगे होल वाली जगह पे, है ना, तो यहाँ पे विड्थ कम हो गई है, विड्थ 30 में से होल का डायमीटर माइनस कर देंगे, तो 30 में से 15 माइनस करेंगे तो यहाँ पे विड्थ आएगी 15, और उसमें थिकनेस से मल्टीप्लाई करेंगे तो 15 t हमारा एरिया हो जाएगा। तो देखो जगह जगह पर डिफरेंट एरिया आएगा, होल वाले क्रॉस सेक्शन पे 15 t आएगा, फ्लैट वाले क्रॉस सेक्शन पे 30 t आएगा, और विदाउट फ्लैट वाले पोर्शन पे 45 t आएगा। आई थिंक इट इज क्लियर, ओके सर, ओके, है ना? एरिया मतलब विड्थ इनटू थिकनेस। किसी प्लेट, आप एक अपनी कॉपी को कट करो, आपके पास एक बुक है ना, बुक को कट करो, कट करोगे तो एक रेक्टेंगल मिलेगा, अब उस रेक्टेंगल का एरिया निकाल लो, है ना, बुक की विड्थ और बुक की थिकनेस, सिंपली प्रैक्टिकल करके देख लो अपने पास ही, ठीक है। चलिए तो अब मैं आ जाता हूँ, इसको सॉल्व करिए, 1.84 इनटू इतना ही करके कितना आ रहा है बताइए? 366.67, ओके। चलिए मैं लिख देता हूँ 306.67 अपॉन टी, ठीक है, फॉर्म में रहने दो। सो दिस इज आवर स्ट्रेस, ये हो गई फ्लैट की बात। अब दूसरा नंबर चलते हैं हम होल पे, अब होल पर काम करते हैं। तो होल के लिए जो सिग्मा मैक्स होगा दैट विल बी KT2 KT टाइम सिग्मा 0, और होल के लिए जो स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर आया था हमारा 2.17 मल्टीप्लाइड बाय सिग्मा 0,
सिग्मा जीरो उसी तरह निकलेगा, फोर्स अपॉन एरिया, फोर्स आपका 5000 और होल वाले पोर्शन पर एरिया कितना है, होल वाले पोर्शन पर एरिया कितना है, 30 विड्थ है, 30 में से होल का डायमीटर माइनस करो तो 30 माइनस 15 हो गई विड्थ, थिकनेस हो गई टी, इसको सॉल्व कर दो कितना हो गया 5000 बाई 15, सॉल्व करिए 33.333 फिर से 333 या 33 33.333 ओनली 33 आ रहा है, यस 5000 डिवाइडेड बाय 15 अच्छा 333 आ रहा है ना, चेक करो जरा आपका 333.33 डिवाइडेड बाय 50 तो अब इसको रन करिए 333.33 डिवाइडेड बाय t मल्टीप्लाई कर दीजिए 2.17 से तो अब कितना आ रहा है ये 723.333 वेरी गुड तो ये आ रहा है 723.33 डिवाइडेड बाय t ठीक है देखो होल वाले पोर्शन पे तो ये मैक्सिमम है और फ्लैट वाले पोर्शन पे ये मैक्सिमम है ना दोनों का डिनोमिनेटर t है दोनों का न्यूमरेटर देखिए इसका न्यूमरेटर 700 समथिंग है और इसका जो न्यूमरेटर है वो 300 समथिंग है तो किसका न्यूमरेटर ज्यादा है होल वाले पोर्शन का या फ्लैट वाले पोर्शन का देखो ध्यान से देखो दोनों ये दोनों जो मैंने सर्किल लगाए हैं ना फिर से देखो ध्यान से मैं एरो लगा देता हूँ एक तो इस वाली फिगर को देखो ये फिगर तो फ्लैट का स्ट्रेस है और ये वाली जो फिगर है ये होल का स्ट्रेस है ये होल का है वो फ्लैट का है आपको ये बताना है दोनों को देखकर कि होल का ज्यादा है या फ्लैट का ज्यादा है होल का ज्यादा है क्योंकि होल की फिगर होल का न्यूमरेटर ज्यादा है डिनोमिनेटर तो सेम है तो होल का स्ट्रेस ज्यादा है तो हमारे लिए जो डिजाइन क्राइटेरिया हुआ वो हमारे लिए अब डिजाइन क्राइटेरिया होल पोर्शन है होल पोर्शन इज द डिजाइन क्राइटेरिया है ना फ्लैट हमारे लिए हैवली लोडेड नहीं है हैवली लोडेड एरिया कौन सा है होल एरिया इज हैवली लोडेड है ना होल एरिया इज हैवली कभी फ्लैट एरिया हैवली लोडेड आ जाएगा कभी अलग अलग क्वेश्चन में अलग अलग आ सकता है ना तो एज ए डिजाइनर आपको ये पहले चेक करना है कि विच एरिया इज हैवली लोडेड एंड द हैवली लोडेड एरिया इज द डिजाइन क्राइटेरिया ठीक है तो अब हम इसको तो भूल जाएंगे फ्लैट वाले को ये तो अब हमारे किसी काम का नहीं है हमारे काम के लिए सिर्फ ये वैल्यू इंपॉर्टेंट है तो 723.33 डिवाइडेड बाय टी दिस इज द मैक्सिमम स्ट्रेस और ये स्ट्रेस परमिसिबल स्ट्रेस से कम होना चाहिए तभी तो हमारी डिजाइन सेफ रहेगी फॉर दी सेफ डिजाइन दिस स्ट्रेस शुड बी लेस देन इक्वल टू द परमिसिबल स्ट्रेस ठीक है तो अब यहां पे इक्वल टू साइन लेकर आप इसको सॉल्व कर दीजिए 723.33 डिवाइड बाय t इक्वल टू 80 तो t इक्वल टू कितना हो जाएगा 723 डिवाइड बाय 33 डिवाइडेड बाय 80 कितना आया बताइए 9.04 है ना तो प्लेट की जो थिकनेस है वो आ गई 9.04 mm तो अब डिजाइनर जो है जब इसको भेजेगा प्रोडक्शन में ड्राइंग में कहीं भी मेल्ट करेगा तो वो प्लेट की थिकनेस 9.04 या 9.1 कह सकते हो है ना इट विल बी डिसाइडेड बाय द डिजाइनर डिजाइनर 9.1 डिसाइड कर देगा हो गया क्वेश्चन दैट्स ऑल डिजाइन इज कंप्लीट डिजाइन ऑफ द प्लेट इज कंप्लीट हां बोलिए सर एक बार सर ये बता दीजिए जो सिग्मा नॉट निकाला था सर ये 5000 अपॉन 30t सर ये 30 कैसे लिया था सर हां देखो ये फ्लैट वाले पोर्शन पे था है ना देखो फ्लैट वाला पोर्शन ये मैं जरा सा इंक क्लियर कर देता हूँ बेटर समझ में आ जाएगा है ना क्वेश्चन तो हो ही चुका है सर शुरू से बता दीजिए पूरा मैं बता रहा हूँ ये 30t कैसे आया आप ये पूछ रहे हैं ना देखो सिग्मा नॉट निकालने के लिए फोर्स अपॉन एरिया फोर्स तो 5000 है ही अब एरिया की बात करनी है अब देखो ये फ्लैट है अब इस फ्लैट में बहुत सारे पॉइंट हैं पॉइंट दिस पॉइंट दिस पॉइंट दिस पॉइंट दिस पॉइंट दिस पॉइंट यदि आप इस वाले पॉइंट पर निकालोगे एरिया तो इस वाले पॉइंट पर प्लेट की विड्थ कितनी है 45 ठीक है ना इस वाले पॉइंट से लेके इस वाले पॉइंट तक कितनी विड्थ है 45 है ना अब अंदर का पॉइंट ले लो इस वाले पॉइंट पे और इस वाले पॉइंट पे विड्थ थोड़ी कम हो गई 45 की जगह यहां पर थोड़ी सी और कम हो गई तो मिनिमम विड्थ कहां पर है तो मिनिमम विड्थ इज 30 फ्लैट वाले पोर्शन में मिनिमम विड्थ कितनी है
30, तो विड्थ हमने ले ली 30, थिकनेस तो हर जगह t है ही है, सो दैट्स व्हाई द एरिया इज 30t एट द फ्लैट पोर्शन। और मिनिमम एरिया क्यों लेते हैं? मिनिमम एरिया से लेते हैं जहां मिनिमम एरिया होता है वहां स्ट्रेस मैक्सिमम होता है, एंड वी आर इंटरेस्टेड इन फाइंडिंग द मैक्सिमम स्ट्रेस फॉर द सेफ रीजन। तो मेरे ख्याल समझ में आ गया होगा अब आपको 30t कैसे आया। यस सर, ठीक है, बस आपको मिनिमम वाला पॉइंट लेना है। और इधर इधर आपका 15t क्यों आया? क्योंकि आपका ये टोटल 30 था, 30 में से आपने होल का डायमीटर माइनस कर दिया, तो ये बची हुई लेंथ आ गई, आपकी बची हुई विड्थ आ गई। 30 में से 15 माइनस किया तो दिस वन एंड दिस वन इज 30 माइनस 15 मींस 15 mm। तो यहाँ पे जो एरिया होगा, ये एरिया जो दिस प्लस दिस जो एरिया होगा दैट विल बी 15t। आप ये कह सकते हैं कि ये वाला एरिया 7.5t और ये वाला एरिया 7.5t, यदि ये होल बिल्कुल एग्जैक्टली मिडिल में है तो, है ना, दोनों मिला करके 7.5 प्लस 7.5 इज 15। तो आई थिंक इट इज क्लियर। इस क्वेश्चन में कोई डाउट तो नहीं है? देखो इस क्वेश्चन के माध्यम से मैंने आपको एक तो ये मेरा कंसेप्ट था कि मैं आपको डाटा बुक देखना बता दूं, है ना। अब आगे से कोई भी बच्चा कम से कम ये नहीं पूछे मुझसे कि डाटा बुक कैसे देखते हैं। पूछने को पूछ सकते हो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं बताऊंगा, लेकिन वंस आई हैव एक्सप्लेन तो अब ये वाली बात मत पूछो, कोई नई चीज आएगी तो उसको पूछ सकते हो, ठीक है ना। कुछ नहीं करना है, रेश आपको ज्योमेट्री मैच करनी है, डाटा बुक में जाकर ज्योमेट्री मैच करिए। यदि यहाँ एक्साइल लोड है तो आप एक्साइल लोड देखिए, यहाँ बेंडिंग है तो वहां बेंडिंग मैच करिए, यहाँ टॉर्जन है तो वहां टॉर्जन मैच करिए। वॉट एवर इज द ज्योमेट्री ऑफ योर फिगर, यू मैच दैट फिगर इन द डाटा बुक, and for that figure you find the ratios on the x-axis, है ना, and जो भी ratio required है, ratio for the x-axis and the graph, and then just by pointing the mark you can find the stress concentration factor, this is the process। तो इस question के माध्यम से हमने design data book देखना सीख लिया है, एक question हमने solve भी कर लिया है, है ना। हमारा concept यह है कि हमको maximum stress को criteria बनाना है, है ना। अब यहाँ पे दो जगह स्ट्रेस कंसंट्रेशन है, होल और फिलेट। होल पे ज्यादा स्ट्रेस है तो होल इज द डिजाइन क्राइटेरिया, बस उसको परमिसिबल स्ट्रेस के इक्वल रखकर जो भी कंपोनेंट की डायमेंशन है उसको आप फाइंड कर लीजिए, है ना। और जो कम वाले स्ट्रेस है वो हमने निकाले जरूर है बट दे आर नॉट यूजफुल फॉर अस, है ना। अब निकालने इसलिए जरूरी है कि जब तक ये नहीं पता चलेगा कि कहाँ पर ज्यादा है, और ज्यादा जब ही पता लगेगा जब आप दोनों जगह का निकाल पाएंगे, है ना। तो निकालने सारे हैं लेकिन क्राइटेरिया मैक्सिमम वाला लेना। तो आई थिंक इट इज सफिशिएंट इनपुट फॉर द न्यूमेरिकल ऑन द स्ट्रेस कंसंट्रेशन। अब मैं एक दूसरा न्यूमेरिकल दे रहा हूं आपको, ठीक है। टाइम कितना है हमारे पास? अब हमारे पास 5 मिनट है ना। तो चलिए दूसरा जो क्वेश्चन है वो आपके लिए ये प्रैक्टिस है, आप उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और बताइएगा कि आप कर पाएंगे कि नहीं, जरा देखिए क्वेश्चन को। पहले क्वेश्चन का डायग्राम देखिए आप, दिस इज द डायग्राम। स्ट्रेस कंसंट्रेशन का ही क्वेश्चन है, तो बताओ कहां कहां पे हो रहा है स्ट्रेस कंसंट्रेशन? फिलेट पर। कहां पर? फिलेट पर, वेरी गुड। तो देखो एक तो इस वाली फ्लैट पे हो रहा है, यस सर, इस वाली फ्लैट पे भी हो रहा है, दो फ्लैट हैं, ठीक है। और कहां पे? तो दो नीचे भी तो है, यस सर। हाँ वो तो एक ही मान लिया जाता है ना, यस सर। फ्लैट फ्लैट एक ही, यस सर। सेक्शन देखोगे क्रॉस सेक्शन तो एक ही है ना, ये साफ, यस सर, इसको एक ही माना जाएगा, ऐसा नहीं कि एक दो तीन चार हो गए, है ना। ये तो राउंड में उसी जगह पे है, तो दो जगह फ्लैट है, है ना। दिस इज फ्लैट नंबर 1, दिस इज फ्लैट नंबर 2। तो आप एक तो इस जगह पे स्ट्रेस निकालेंगे, यहाँ का स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर लेंगे, यहाँ का भी स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर लेंगे। अब ये भी देख लीजिए क्या क्वेश्चन सिमेट्रिकल है। देखो क्वेश्चन में सिमेट्री है, इधर से लेंथ देखोगे तो 350 और इधर से लेंथ देखोगे तो 350। तो जब सिमेट्री है तो जो KT1 आएगा वही KT2 आएगा। D में डिफरेंस है सर। हाँ, तो दोनों में से कोई एक लेके आप काम कर सकते हैं, है ना? सर, D डिफरेंस है सर, यहाँ 1.1D दे रखा है, यहाँ 0.1D दे रखा है। फ्लैट रेडियस इज डिफरेंट, यस सर। यस, दिस डिस्टेंस इज डिफरेंट, ये 1. नहीं, डिफरेंट नहीं है, ये फ्लैट की रेडियस नहीं है, ये तो डायमीटर दे रखा है बड़े वाले पोर्शन पे, ये डायमीटर की वैल्यू है। ध्यान से देखो एरो कहां लगे हुए हैं, ये रेडियस नहीं है,
दिस इज द डायमीटर ऑफ द शाफ्ट 1.1 डी. डी के फॉर्म में है सारी चीजें, है ना, डी के फॉर्म में है. देखो ये यहाँ पे डायमीटर कितना है डी, इस जगह पे डायमीटर कितना है 1.1 डी, यहाँ पे रेडियस कितनी है फ्लैट की 0.1 डी. अब रेडियस फ्लैट की यहाँ पे तो डी नहीं है, तो जब यहाँ पे 0.1 डी है तो यहाँ पर भी 0.1 डी है, ये आपको मानना पड़ेगा. ठीक है, यहाँ भी 0.1 डी है तो यहाँ, यदि वो अलग होती ना रेडियस तो फिर यहाँ पे प्रोवाइड की जाती. क्लियर? तो मेरे ख्याल से सिमेट्रिकल है, टोटली सिमेट्रिकल है, है ना. ये बियरिंग्स हैं, ये क्या है बियरिंग वन और ये क्या है बियरिंग टू. ठीक है, बियरिंग वन बियरिंग टू. अब ये वाली बियरिंग क्या करेगी, रिएक्शन देगी. बियरिंग क्या करती है, रिएक्शन देती है. तो ये आर वन रिएक्शन देगी और ये वाली बियरिंग क्या रिएक्शन देगी, आर टू. तो बताओ आर वन और आर टू को फाइंड कर सकते हो कि नहीं. आर वन आर टू निकाल लोगे, आर वन आर टू. यस सर. हाँ, वो कौन सी वाली इक्वेशन लगाओगे, फोर्थ इक्विलिब्रियम कंडीशंस, है ना. इक्विलिब्रियम कंडीशंस लगा के आप रिएक्शन निकाल पाओगे. यस सर. ठीक है, तो जब रिएक्शन निकालोगे तो रिएक्शन निकालने के बाद अब शाफ्ट के ऊपर क्या क्या आएगा, बेंडिंग आएगी कि नहीं आएगी. यस सर, बेंडिंग आएगी, बेंडिंग आएगी, बेंडिंग आएगी, बेंडिंग आएगी. तो जब आप स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर देखोगे डाटा बुक में तो इस ज्योमेट्री को किसके साथ मैच करोगे, बेंडिंग वाले के साथ मैच करोगे, है ना. किसके साथ मैच करोगे, बेंडिंग के साथ मैच करोगे. तो जब आप फ्लैट पे काम कर रहे होगे, इस वाले फ्लैट पे आप काम कर रहे होगे, तो आप इस पॉइंट पर कितना बेंडिंग मूवमेंट है बताओ, इस फ्लैट के ऊपर कितना बेंडिंग मूवमेंट आ रहा है बताओ, इस फ्लैट के ऊपर कितना बेंडिंग मूवमेंट आ रहा है. हाँ देखो, बेंडिंग मूवमेंट निकालने के लिए सीधा तरीका है, सबसे पहले तो रिएक्शन निकालो, है ना. मान लो कि R2 आपकी निकल गई है ना, और R2 भी देखो 2.5 का आधा हो जाएगी, 2.5 है ना, 2.5 का आधा आधा हो जाएगा क्योंकि सिमेट्रिकल है ना. तो ये ढाई किलो न्यूटन है, तो ये R2 आपकी 1.25 आएगी. आप गुणा भाग करके देख लेना, 1.25 आएगी और R1 भी आपकी 1.25 आएगी. ठीक है, दोनों बराबर आएंगी क्योंकि सिमेट्रिकल है. अब आपको इस वाले फ्लैट पर यदि बेंडिंग मूवमेंट निकालना है इस वाले फ्लैट पर, तो आप यहां तक की डिस्टेंस लोगे, है ना. तो R2 मल्टीप्लाइड बाय डिस्टेंस, ये आपका बेंडिंग मूवमेंट हो जाएगा. करेक्ट है, तो इस वाले फ्लैट पर बेंडिंग मूवमेंट इतना हो जाएगा. ठीक है, और इस बेंडिंग मूवमेंट निकल गया 1.25 × 350 जो भी आएगा. अब इस बेंडिंग मूवमेंट की वजह से बेंडिंग स्ट्रेस आएगा. क्या आएगा, बेंडिंग स्ट्रेस आएगा. तो अब वो बेंडिंग स्ट्रेस हमारे लिए होगा सिग्मा जीरो, और बेंडिंग स्ट्रेस इज गिवन बाय एम वाई अपॉन आई. बेंडिंग स्ट्रेस के लिए एलिमेंट्री इक्वेशन एम वाई अपॉन आई होती है, और जो पहले वाला केस था वो डायरेक्ट स्ट्रेस था, उसमें फोर्स अपॉन एरिया होती है. तो अब आपको बेंडिंग मूवमेंट तो पता है, वाई क्या होता है, वाई इज द डिस्टेंस ऑफ द टॉप फाइबर फ्रॉम द न्यूट्रल एक्सिस. तो बताओ y की वैल्यू कितनी लोगे, ये न्यूट्रल एक्सिस है मान लो, तो यहां से ऊपर की डिस्टेंस d by 2 y हो जाएगी. तो y कितना ले लोगे, d by 2, y d by 2 ले लेना. इनर्शिया कितना लोगे, इनर्शिया ले लेना pi by 64 d to the power 64. ठीक है, तो सिग्मा 0 आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा. ठीक है, सिग्मा जीरो, मैं कंसेप्ट दे रहा हूँ, आप अपने आप करना है इसको. सिग्मा जीरो आ जाएगा. सिग्मा जीरो आने के बाद केटी कहां से निकालोगे, डिजाइन डाटा बुक से. केटी से मल्टीप्लाई करोगे तो सिग्मा मैक्स आ जाएगा. तो इस फ्लैट पोर्शन का आपको सिग्मा मैक्स मिल जाएगा. मिल गया. इसके बाद आप देखो कहीं और स्ट्रेस कंसंट्रेशन हो रहा है क्या. देखो ये वाले फ्लैट पे जो आएगा वही इस वाले फ्लैट पे आएगा, बराबर आएगा दोनों पर. तो एक फ्लैट का निकाल लिया मतलब दूसरे का निकाल लिया. दूसरे फ्लैट पे काम करने की कोई जरूरत नहीं है. देयर इज नो नीड टू वर्क ऑन द सेकंड फ्लैट बिकॉज द डायग्राम इज सिमेट्रिकल, है ना. द लोडिंग इज सिमेट्रिकल, लोडिंग कंडीशंस, डायमेंशंस आर सिमेट्रिकल. सो अब देखो, जब कोई शाफ्ट होता है
ठीक है, और वो सिंपली सपोर्टेड मान लो साफ्ट है, इस तरह से दो बियरिंग्स हैं, और जब उसके मिड में लोड लगता है, कहाँ पे लोड लगता है, मिड में, तो जब मिड में लोड लगता है तो सबसे ज्यादा बेंडिंग मूवमेंट किस पॉइंट पे आता है बताओ? सबसे ज्यादा जो बेंडिंग मूवमेंट आता है वो किस पॉइंट पे आता है? बोलिए, कंसेप्ट भूल गए स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के, अप्लाइड मैकेनिक्स के? शुरू में मैंने बोला था ना कि थोड़ा पढ़ के रखिए, जब किसी शाफ्ट पर मिड में लोड आता है तो सबसे ज्यादा बेंडिंग मोमेंट मिड पॉइंट पर ही होता है। तो अब ये मिड पॉइंट जो है, ये पॉइंट भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस पॉइंट पर सबसे ज्यादा बेंडिंग मोमेंट होता है शाफ्ट में, है ना। अब हमें ये देखना होगा कि इस मिड पॉइंट का स्ट्रेस ज्यादा है या इस फिलेट वाले पॉइंट का स्ट्रेस ज्यादा है। यदि मिड पॉइंट वाला स्ट्रेस ज्यादा हुआ तो मिड पॉइंट स्ट्रेस इज द डिजाइन क्राइटेरिया, यदि फ्लैट वाला स्ट्रेस ज्यादा हुआ तो फ्लैट स्ट्रेस इज द डिजाइन क्राइटेरिया। तो आपको इस पॉइंट का मैक्सिमम स्ट्रेस भी निकालना पड़ेगा, और मैक्सिमम स्ट्रेस के लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है डब्ल्यू एल बाई फोर, सिंपली सपोर्टेड में, है ना। आप इस पॉइंट पर निकालोगे तो ऐसे भी निकाल सकते हो, इस पॉइंट के लिए बेंडिंग मोमेंट ऐसे ही निकाल सकते हो। आर टू कितना है, 1.25, और इसकी डिस्टेंस कितनी है, ये डिस्टेंस है, तो डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, 350 प्लस 300 का आधा जो भी आएगा, तो ये डिस्टेंस हो जाएगी। ऐसे निकाल लो, चाहे डब्ल्यू एल बाई फोर से निकाल लो, बराबर ही आएगा, तो आपको ये वाला स्ट्रेस मिल जाएगा। ठीक है, इस वाले पॉइंट के लिए कोई केटी नहीं होगा, देयर इज नो केटी, क्योंकि यहाँ पे स्ट्रेस कंसंट्रेशन नहीं हो रहा है, लेकिन ये पॉइंट मिड पॉइंट है, और ये मिड पॉइंट सबसे ज्यादा स्ट्रेस में होता है ना। मान लो ये फ्लैट ना होते तो सबसे ज्यादा स्ट्रेस वाला पॉइंट यही पॉइंट होता है। ठीक है, तो इस वाले पॉइंट पे आप स्ट्रेस निकालिए, फ्लैट पे आप स्ट्रेस निकालिए, दोनों को मैच करिए, विच एवर इज ग्रेटर, ऑन द बेसिस ऑफ ग्रेटर यू फाइंड द डायमेंशन। ठीक है, आप जरा क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन पढ़ लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप जो है दोनों के स्क्रीनशॉट ले लो, अब टाइम फिनिश होने को है, तो कभी भी क्लास एंड हो सकती है, प्लीज टेक द स्क्रीनशॉट। नॉन रोटेटिंग शाफ्ट सपोर्टिंग दिस लोड, द शाफ्ट इज मेड ऑफ ब्रिटल मटेरियल, अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ 300, फैक्टर ऑफ सेफ्टी 3, डिटरमिन द डायमेंशन ऑफ द शाफ्ट, टी निकालना है। कर लोगे कि नहीं कर लोगे बताओ, नाउ यू कैन डू इट, है ना। इसको कोशिश करिए, और यदि आपसे नहीं होगा तो वी कैन रिपीट इट इन द नेक्स्ट क्लास, है ना। नहीं होगा तो दोबारा पूरा करेंगे, और हो जाएगा तो फिर हम अगला न्यूमेरिकल करेंगे। ठीक है, और एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नोट सुनिए, कल की क्लास हमारी 11 बजे होती है, कोई एक जना अनम्यूट कर लीजिए माइक। यस, हाँ, कल की क्लास 11 बजे होती है, तो कल की क्लास में 11 बजे गेस्ट लेक्चर होना है। ठीक है, और उस गेस्ट लेक्चर में हम लोग ज्वाइन करेंगे, उसकी आईडी वगैरह आपके पास आ जाएगी, तो अटेंडेंस जो लगेगी कल वाले गेस्ट लेक्चर की, वो उस गेस्ट कल वाले पीरियड की है ना, वो उस गेस्ट लेक्चर में जो लोग प्रेजेंट होंगे उसके हिसाब से मैनुअल अटेंडेंस लगेगी मेरे द्वारा। ठीक है, जूम से डाउनलोड करके, अपने आप सिस्टम नहीं लगाएगा। तो उस गेस्ट लेक्चर में कल आपको अटेंड करना है 11 बजे, कल की क्लास नहीं होगी, उसकी जगह गेस्ट लेक्चर होगा। ठीक है, थैंक यू वेरी मच, थैंक्स फॉर लिसनिंग, है ना। सभी लोगों को गेस्ट लेक्चर में प्रेजेंट होना है, जो प्रेजेंट होंगे दे विल गेट द अटेंडेंस, और जो नहीं होंगे उन्हें अटेंडेंस नहीं मिलेगी, है ना। मैं भी रहूंगा उस गेस्ट लेक्चर में, आपको भी रहना। चलिए ठीक है, थैंक यू वेरी मच, कोई क्वेरी हो तो बोल दीजिए, मैं स्टॉप शेयर कर रहा हूँ। हाँ जी राहुल, वी कैन बी एंड द क्लास। सर 1 घंटे का ही होगा वो? हाँ 1 घंटे का ही होगा। अच्छा, ठीक है।